हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल फास्ट ऑनलाइन क्रिएटर। आई होप आप लोग अच्छे हैं। तो फिर से एक नया वीडियो लेके आ चुका हूँ। तो पिछले वीडियो में आप लोगों को तो मिला था एक यूट्यूब टैग बोल के एक एप्लीकेशन, वहाँ पर आप लोग थंबनेल, डिस्क्रिप्शन, टैग सब कुछ डाउनलोड कर सकते हैं यूआरएल पेस्ट करके दूसरा यूट्यूब का। ठीक है, तो ये रही तो वो एप्लीकेशन। तो वो एप्लीकेशन का तो व्यू मुझे बहुत सारा रिस्पॉन्स आया, अच्छा बोला। ठीक है, तो इसलिए मैंने सोचा एक और भी एप्लीकेशन बना जाए उस तरीके। बट इस वाले वीडियो में थंबनेल एंड टाइटल देख के तो आप लोगों को पता चल गया कौन सा एप्लीकेशन है। तो फिर भी मैं बोल देता हूँ, इस वाले एप्लीकेशन का नाम है नेम रिंगटोन। और ऐसे में रिंगटोन जो कुछ बोल सकते हो, तो कैसे क्रिएट कर सकते हो आपका नाम का रिंगटोन बाय इसमें स्टोंग जो भी बोल सकते हो। तो पहले मैं आप लोगों को प्रूफ दिखा देता हूँ। तो प्ले स्टोर में आप जब सर्च करोगे माय नेम रिंगटोन बोल के, तो कितना सारा एप्लीकेशन आ रहा है। तो इस जैसा प्रोफेशनल तो नहीं है, बट काम चल जाता है। ठीक है, तो बनाना सिखा रहा हूँ। ठीक है, और जो प्रोफेशनल बोलोगे तो आप मैं बना के दे सकता हूँ आपके लिए। ठीक है, तो मैं पहली एप्लीकेशन का रिव्यू करके दिखा देता हूँ। ठीक है, देखो ये एप्लीकेशन जैसा है ना, सेम टू सेम ही है मेरा एप्लीकेशन। तो इसका रेटिंग देखो 4.3 है। तो मैंने प्ले स्टोर में अभी तक अपलोड नहीं किया, विदाउट प्ले स्टोर में अपलोड किया भी मैं अर्निंग करके दिखाऊंगा आप लोगों को। ठीक है, वहाँ पर एड मूव का ऐड लगा है और ऐड शो कर रहा है देख पा रहे हो। तो मेरा एप्लीकेशन का तो रिव्यू करेंगे और एआई फाइल भी फ्री में मिलेगा। और एआई फाइल कहाँ मिलता है आप लोगों को पता है, डिस्क्रिप्शन में। तो डिस्क्रिप्शन में जाओ, उसके पहले पूरा वीडियो देख लो। ठीक है, क्या क्या चेंज करने बोल रहा हूँ, क्या करने बोल रहा हूँ, सब कुछ देखो, उसके बाद ही एआई फाइल लेके एक्सपोर्ट करना। तो वीडियो शुरू करने पहले जैसे हम पिछले वीडियो में बोलते आया, मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करो। फास्ट ऑनलाइन क्रिएटर सर्च करोगे तो यहाँ पर मिल जाएगा। तो ये देखो रेड का यहाँ पर देखो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, वहाँ पर प्रेस करो और पास में बेल आइकन आ जाएगा, उसको प्रेस करके ऑल कर दो। क्योंकि आपका भाई आपके लिए कुछ करना चाहता है। ठीक है, तो भाई को सपोर्ट करो, भाई भी आपका सपोर्ट करेगा। और क्या एप्लीकेशन कौन सा बनाना है वो भी बता देना। ठीक है, क्योंकि आप जब बताओगे कमेंट में व व्हाट्सअप में, मेल में, जगह में बताओगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा। मेरा सब्सक्राइब व्यूअर्स कुछ बोल रहा है मुझसे बनाने के लिए, तो मुझे भी अच्छा लगेगा और आपका भी काम हो जाएगा। तो बोला करो कौन सा एप्लीकेशन बनाऊँ, कैसा एप्लीकेशन बनाऊँ, और मेरा एप्लीकेशन आपको कैसा लग रहा है, सब कुछ बोलना। और वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ एक लाइक तो करना ही होगा। तो चलो ये देखो, इसको मैं साइड रखता हूँ अभी। तो ये रही है एप्लीकेशन रिंगटोन बोल के, नेम रिंगटोन। तो आप नेम को चेंज कर सकते हो। ठीक है, तो मुझे ये अच्छा लगा इसलिए दे दिया। तो आइकन भी चेंज कर सकते हो। तो सब कुछ मैं बताता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने इस तरह इंटरफेस दिया। तो देखो मैंने यहाँ पर 2 बैनर ऐड लगा के रखा हूँ और इंटीसियल ऐड भी है और रिऑर्डेड आप लगा सकते हो। तो यहाँ पर 2 बटन है, एक है माई रिंगटोन और यहाँ पर है क्रिएट रिंगटोन। तो क्रिएट करना होगा पहले। तो इसका लोगो भी आप लोग चेंज कर सकते हो, इसका नाम भी चेंज कर सकते हो और ऐड यूनिट आपका दे देना जब एडिट करोगे। तो मैं क्लिक करता हूँ क्रिएट पे। तो यहाँ पर इंटर योर नेम, तो मेरा नाम दे देता हूँ, दे दिया। देने के बाद यहाँ पर कंटिन्यू बटन आ गया, क्लिक करता हूँ तो देखो एक ऐड आ गया। तो मैं साउंड को ऑफ कर देता हूँ। तो इसको मैं स्किप करता हूँ, सॉरी। स्किप करने के बाद देखो यहाँ पर भी सेम प्रोसेस ऐड है। तो उसके बाद यहाँ पर मुझे थोड़ा हेल्प कर दिया, यहाँ पर कुछ टाइप है। ठीक है, तो मैं जैसा लेना चाहता हूँ, हेलो प्लीज़ पिकअप माय फ़ोन। तो इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ और उसके बाद नेक्स्ट कर देता हूँ। ठीक है, नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर जब भी प्ले करूँगा तो सुनाई देगा। तो चलो मैं प्ले कर देता हूँ। कौशिक पाल, हेलो प्लीज पिक अप माय फोन। सुन पा रहे हो? तो यहाँ पर सेव का बटन है, सेव भी कर सकते हो। ठीक है, मैं दूसरा दिखा देता हूँ। चलो यहाँ पर फ़ोन कॉल पिकअप, कौशिक पाल फोन कॉल पिकअप ब्रो। देखो सुन पा रहे हो? तो यहाँ पर कंटिन्यू करते हैं फिर से। कौशिक पाल, इट्स मी योर बिग ब्रदर। देख पा रहे हो कितना, यहाँ पर आप लोग टाइप भी कर सकते हो। ठीक है, कौशिक पाल, कैन यू लिसन यहाँ माय पर कॉल। मैंने टाइप सिस्टम भी लगा के रखा हूँ।
देखो Kaushik Pal, it's me, your कितना अच्छे father. से बोल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने साइड मेनू लगा ही नहीं, ठीक है। तो आप लोग साइड मेनू को लगा सकते हो, ठीक है। तो मैं बैक कर देता हूँ। बैक करने के पहले मैं फिर से दिखा देता हूँ। एप्लीकेशन जब भी ओपन करोगे तो बैनर ऐड शो करेगा, थोड़ा टाइम लगता है, ठीक है। तो देखो कितना जल्दी हो जाता है। मैं फिर से दे देता हूँ, फास्ट ऑनलाइन क्रिएटर में लिख देता हूँ। उसके बाद देखो यहाँ पर एक इंटीसियल ऐड आ गया, ठीक है। यहाँ पर ऐड लगा है, यही दिखाना था। इंटीसियल तब शो नहीं किया था, रिवॉर्डेड ऐड शो कर रहा था। तो यहाँ पर देखो मैं फिर से कर देता हूँ प्ले। First online creator, hello, please pick up my phone. ये आप SMS रिंगटोन हिसाब से यूज़ कर सकते हो। चलो मैं इसके बाद एडिट पार्ट दिखा देता हूँ। तो मैं कफिन ब्राउज़र यूज़ करता हूँ और एक कोडुलर का AI फाइल है, कोडुलर में एक्सपोर्ट करना। और AI फाइल में कोई बग नहीं है, ठीक है। मैं बग्स को ठीक कर दिया हूँ। जस्ट इनपुट करो, एडिट करो, पैकेज नेम चेंज करो, वर्जन कोड को चेंज कर दो, नेम चेंज करो, आइकन चेंज करो, उसके बाद अपलोड कर सकते हो प्ले स्टोर में। तो यहाँ पर देखो माय नेम रिंगटोन बोल के है। तो चलो ओपन कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने दी होस्ट का इंस्ट्रक्शन यूज़ किया है बहुत सारा। यहाँ पर मैंने स्क्रीन 1 पे सब काम कर दिया, क्योंकि स्क्रीन 2 3 करूँगा तो एप्लीकेशन पे लोड हो जाएगा ज़्यादा। तो स्क्रीन 1 पे ही मैंने काम चलाना है, ठीक है। तो यहाँ पर देख पा रहे हो। तो यहाँ पर आप इसका नेम भी चेंज कर सकते हो। तो मैं स्क्रीन 1 पे दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये जो आइकन है इसको चेंज कर सकते हो, और इसका नाम ही यहाँ पर है, देख पा रहे हो। तो आइकन कहाँ से डाउनलोड करोगे, तो क्रोम में सर्च करना सॉन्ग आइकन बोल के। तो यहाँ पर देखो कितना सारा आइकन मिल जाता है, विदाउट बैकग्राउंड, नॉन बैकग्राउंड है, ठीक है। बहुत सारा है, बैक कर देता हूँ, ठीक है। देख पा रहे हो यहाँ पर बहुत सारा इमेज है। ये एक डाउनलोड करके थोड़ा एडिट कर लेना, ठीक है, नहीं तो कॉपीराइट आ जाएगा। थोड़ा एडिट करके ऐड कर देना, MP3 MP4 कुछ लगा देना। ठीक है। यहाँ पर ये पैकेज नेम यहाँ पर है, चेंज कर देना। और इसका बटन कलर को चेंज कर देना, यहाँ पर चेंज कर देना, ठीक है। उसके बाद ब्लॉग में आप लोगों को कुछ करना नहीं है। ऐड लगाना चाहते हो तो ऐड को लगा सकते हो। सॉरी, कॉल आ गया था। अरे वीडियो हो रहा है, हाँ। तो देख पा रहे हो ब्लॉग थोड़ा सा गलती हो गया तो एप्लीकेशन क्रैक हो जाएगा, ठीक है। तो देख पा रहे हो ब्लॉग ठीक से हैं। यहाँ पर आप जहाँ पर ऐड लगाना चाहते हो ऐड लगा सकते हो। रिवॉर्ड, बैनर, इंटीसियल जो आपका अच्छा लगे लगा देना। तो वीडियो को पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कर दो और शेयर करो। और यहाँ पर AI में कोई बग्स नहीं है, मैं फिर से बोल देता हूँ, जस्ट इनपुट करो, हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो मैंने दोनों कलर यूज़ किया था, देख पा रहे हो, यही रहा था वो, इसलिए वहाँ पर स्क्रीन में 2 कलर यूज़ हो रहा था, यही था वो। और मैंने यहाँ पर इंटीसियल बैनर यूज़ किया। चलो वीडियो को यहाँ पर ही एंड करते हैं, फिर नया वीडियो लेकर आऊँगा, ठीक है। जय हिंद, वंदे मातरम।